हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। तो आज मैं आप सभी को लेकर के चलूँगा पटना के जेपी सेतु पर, जो कि है दीघा में, और वो दानापुर से जो गांधी मैदान उसके रास्ते में पड़ता है दोस्तों। तो आज मैं आपसे सबसे बड़े रेलवे सड़क पुल के ऊपर, और वो काफ़ी सुंदर है दोस्तों। तो चलिए वीडियो में बढ़े दोस्तों, चलते हैं पटना के जेपी सेतु जो कि है दीघा में। तो पहले दोस्तों अभी हम लोग पहुँच गए हैं दीघा का जो जेपी सेतु है गंगा पर। वहाँ पर अभी कुछ ही देर में हम लोग पहुँच जाएंगे। और अभी जो गंगा के जो किनारे वाला जो रास्ता है जो दानापुर से जाता है गांधी मैदान के लिए, हम लोग वहाँ पहुँचने वाले हैं। और उसके बाद हम लोग सीधे चलेंगे जेपी सेतु पर। तो ये सामने आपको जो दिख रहा है ये है दानापुर गांधी मैदान का जो दीघा साइड वाला जो रास्ता है वो। और यहाँ से हम लोगों को यू टर्न लेना पड़ेगा इस रास्ते से, सोनपुर ब्रिज यू टर्न। सोनपुर ब्रिज यू टर्न लिखा हुआ है दोस्तों। तो आगे से हम लोग यू टर्न लेंगे। हम लोगों ने यू टर्न ले लिया है। हम लोगों ने यू टर्न लेकर के आगे चले दोस्तों। हम लोग बढ़ते हैं जेपी सेतु की तरफ। यहाँ से करीब 100 या 150 मीटर के करीब पड़ता है दोस्तों लेफ्ट साइड में। तो आगे से हम लोग लेफ्ट लेंगे। बनेगा दोस्तों वीडियो में आगे। दोस्तों हम लोग पहुंच गए हैं। जो जेपी सेतु है उसका हम लोग का ब्रिज स्टार्ट हो गया है और हम लोग उस ब्रिज पर आगे बढ़ रहे हैं दोस्तों। और आगे सामने में वो ब्रिज का जो पूरा हिस्सा है वो आप देख पा रहे होंगे। नीचे से है ट्रेन रेलवे लाइन का हिस्सा, और हम लोग चल रहे हैं अभी ऊपर से, क्योंकि रोड है ऊपर में और रेलवे है नीचे में। रेलवे का जो लाइन है वो नीचे में है दोस्तों। तो चलिए और आप लोग भी इंजॉय कीजिए इसे, काफ़ी अच्छा है। और अभी दोस्तों 12:10 हो रहा है। आपने इस घड़ी में देख लिया है कितना टाइम लगता है इसको क्रॉस करने में, आप लोग देख लीजिएगा दोस्तों। तो चलिए अभी शुरू हो गया है। यही है जेपी सेतु दोस्तों। ओवरटेक करना सख्त मना है। ट्रैफिक का रूल का जो बोर्ड है वो लगा हुआ है दोस्तों सभी जगह। और काफ़ी अच्छा व्यू है दोस्तों, आप लोग देख पा रहे होंगे दोनों साइड का। और अभी धुंध जैसा है, फॉग टाइप का लग रहा है, पता नहीं। अभी 12 बज रहा है दोस्तों और फिर भी फॉग लग रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों हम लोग अभी चल रहे हैं 40 के स्पीड में। और आप लोग एंजॉय कीजिए जेपी सेतु का ये व्यू। तो कैसा व्यू है इसका, कैसा लग रहा है आप लोग इसको कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। वीडियो में कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा दोस्तों। तो बने रहिए वीडियो में दोस्तों, आगे चलते हैं। बता दो कि इस पर सिर्फ 4 व्हीलर तक नहीं चलता है, तो भारी वाहन चलाने सख्त मना है। भारी वाहन जो तो सेतु से जाती है गांधी सेतु से, ये जेपी सेतु सिर्फ छोटे वाहनों के लिए बनाया गया है। तो ये भी पुल काफ़ी लंबा है दोस्तों। जेपी सेतु की गांधी सेतु की तरह ये भी पुल दोस्तों जेपी सेतु भी काफ़ी लंबा है। ये भी 6 किलोमीटर के आसपास का है। स्टार्टिंग से इसका पुल का जो ब्रिज की लंबाई है वो 6 किलोमीटर के आसपास है। अगर कंफर्म मैं अभी नहीं बता पाऊँगा।
काफी सारे बोट भी चल रहे हैं इसमें गंगा नदी में। पता नहीं बालू वाला है, बालू निकालने के लिए लोग ट्रैवल के लिए यूज कर रहे हैं, पता नहीं। देख पा रहे हैं शायद आप लोग को दिख रहा होगा। दोस्तों अब हम लोग इस साइड में पहुंचने वाले हैं, दूसरे साइड में गंगा के जेपी सेतु को क्रॉस करके। कैसा लगा ये आपको जेपी सेतु जरूर कमेंट करके बताइएगा ये टूर आपको कैसा लगा है। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं वीडियो में। आप लोग पीछे का जो व्यू है वो भी देख रहे होंगे मिरर में। ये है सामने का व्यू। दोस्तों हम लोग अभी आप लोग देख पा रहे होंगे कि पहुंच गए हैं रोड के इस साइड में। ब्रिज जेपी सेतु को क्रॉस कर लिया है और टाइम दोस्तों 5 मिनट लग चुका है। दोस्तों आप लोग घड़ी देख लीजिए। और जब हमने स्टार्ट किया तो उस समय हो रहा था 12:10 और अभी हो रहा है दोस्तों 12:15। तो टोटल 5 मिनट लगते हैं। इसको अगर आप 40 से 50 के स्पीड में क्रॉस करते हैं